म्हणून त्या वस्तूंचा विचारांतरी आता करा गुरुराया आई तो पार्थिक याच्या वस्तू मानील चुख माझे किशंकर त्याच्या गुर्राया गुरुराया आपल्या कृपेने असे करा म्हणाला

माझी असो निरंतर पठन करत्याचे त्रितांजोरा व्हावे एका समचारे शुटीर भोता होऊन नित्य स्रोत करावे पठन शुद्ध भाव ठेवणं आपली हा हे अशक्य असले तरी तरी प्रत्येक गुरुवारी सद्गुरुमंती अंतरी अनुपाठ करावा हे अशक्य असल्याच प्रत्येक एकादशीच वाचणे या स्रोत्रात कौतुक द्यायचे पाहूया स्रोत पाठका उत्तम गुरुमूर्ती ऐक वाचना चतुर्गती त्यांची पूर्व श्रोत्रे हो। સંપૂર્ણ રોગ જગંદિંતા માન માન્યતા વાળેલ અવિનાવ બ્રહ્મ કળી झाल्यामुळे शिर्डी क्षेत्राची वारी करा बाय बाबांची चित्री

चलो अभी अभी स्तवन मंजिल का पाठ सुना स्तवन मंजरी का पाठी का आनंद लेगा फिर बालकी आगे बढ़ेगी आज बार बार एक बात बोलनी पड़ती है कि बहुत बड़ा सौभाग्य है माता रानी जी के श्री चरणों में सब श्रृंगी माता जी साक्षात यहाँ पर विराजमान है हमारे साईं बाबा जी की पुण्य नगरी शिरडी में शिरडी से कुछ ही दूरी पर दे, गौशाला दे, है स्वामी समर्थ महाराज जी विराजमान है गद्यानाथ जी विराजमान है मगर आज मेरे को ये पता चला कि यहाँ पर हमारे विराजमान है तो हमारे भाई का बहुत बड़ा सौभाग्य है जिनको आज साई बाबा जी की बालकी में आए हुए सेवा करी सेवादारों की सेवा करने का ओम साई राम जय साई राम तो ये फोटोग्राफी नहीं है ये एक प्रोत्साहन करने वाली बात होती है जो शुभ कार्य करता है उसको प्रोत्साहित करना बहुत जरूरी है तो ये सेवादार है देवी देवताओं के खाली बाबा जी के नहीं आज बहुत बड़ा सौभाग्यशाली दिन है जो मेरी माँ सब श्रृंगी माता जी ने भी अपने चरणों में बुलाया शिरडी में रहते हुए पहली बार आज माता रानी जी के श्री चरणों में ओम साई राम जय साई राम जय माता दी

देखे। तो देखिए ये ये जो चीज ये जो वस्तु ये जो दृश्य ये जो दर्शन बहुत सौभाग्यशाली भक्तों को मिलते हैं साईं बाबा जी की पुण्यानगरी शिरडी में हमारे साईं बाबा जी अच्छा आज भी भिक्षा झोली लेकर ले के पांच तो घरों में भिक्षा मांगते हैं तो वैसे ही प्रथा आज यहाँ पर भी हमारे छोटे भाई जिनको आज ये सेवा का मौका मिला अभी दो मिनट पहले भी मैंने एक बात बताई थी कि साईं बाबा जी की नगरी शिरडी में उल्लासनगर से पालकी पालकी परिक्रमा परिक्रमा के बाद माता रानी जी साक्षात यहाँ पर विराजमान है सब श्रृंगी मंदिर बिल्कुल गौशाला के पास अगर आप कभी शिरडी में आते हैं तो माता रानी जी से मिलने का आपका दिल करे तो जरूर इस पावन धरती पे आइए जिसका नाम है शिरडी सब श्रृंगी माता जी साक्षात यहाँ पर विराजमान है तो यहाँ पर भी वो भिक्षा झोली का कार्यक्रम जो साईं बाबा जी की पालकी के मुखिया सेवादार आए हैं उनको भिक्षा लेन देन करते हुए ओम साई राम जय साई राम

तो जब भिक्षा जोली होती है हम लोग एक बात बोलते हैं भिक्षा देने वाले भी सौभाग्यशाली भिक्षा लेने वाले भी सौभाग्यशाली तो बहुत बड़ा सौभाग्य सेवादारों का जिनको साईं बाबा जी की पुण्य नगरी शेडी में भिक्षा मिल रही है तो साईं बाबा जी की भिक्षा जोली का कार्यक्रम अभी भिक्षा जोली आ रही है साई बाबा जी के सेवादार भिक्षा झोली में भिक्षा डालते हुए फिर इनको प्रसाद के रूप में प्रसाद मिलेगा बार बार वही बात बोलते हैं कि भिक्षा लेने वाला भी सौभाग्यशाली भिक्षा देने वाले भी सौभाग्यशाली चला बस सांगित साईराम आम्ही जी ही पाच घरं भिक्षा मागितली आहे आज आम्हाला हा जो योग आला आहे शिर्डी गावात भिक्षा मागण्याचा आम्ही युजली पालखीमध्ये प्रत्येक दुपारच्या हॉल्टला पाच घरं भिक्षा मागतो आणि आज हा योग शिर्डीमध्येही आम्हाला मिळाला आहे परिक्रमेनुसार तर ही जी भिक्षा आहे हम च तो बारह जानवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव आमच तो साई सम्मेलन है हाँ भिक्षा जी मांगली मांगित है तसादात हमें साई सम्मेलन कहाँ पे है उल्लासनगर में उल्लासनगर में तो देखिए बहुत बड़ी और एक इन्फॉर्मेशन गई एक और जानकारी मिल गई मैं अक्सर बोलता हूँ ना कि देवी देवताओं के दर्शन करने के बाद जब हम भक्तों से रूबरू होते हैं तो भक्तों से हमें ज्ञान बढ़ता है हम अपनी जगह समझदार हैं मगर हमें एक से एक इन्फॉर्मेशन और मिल जाती है अभी भिक्षा झोली का कार्यक्रम था भिक्षा लेने के बाद भिक्षा का क्या किया जाएगा वो भी हमारे भाई जो सेवादार हैं साईं बाबा जी की पालकी उल्लासनगर से शिरडी उन्होंने पूरी ज्ञान की बात बता दी तो आपको भी इन्विटेशन दिया है कि साई बाबा जी का साइंस सम्मेलन बारह जनवरी बारह जनवरी दो को उल्लास नगर में आपने भी जाना साईं बाबा जी ने आपको बुलाया साई बाबा जी के दर्शन करना साईं बाबा जी का आशीर्वाद लेना फिर इनके लिए एक बार साईं बाबा जी की अपार कृपा इन पर बनी रहे ओम साई राम जय साई राम साई

म् <laughs> आरकाय so

Bye. <laughs> ी भारिका इंदो बांधन अदिन चरन We are हरे हरे साई हरे साई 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 कृष्ण हरे हरे साई हरे साई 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 राम हरे हरे साई हरे साई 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 कृष्ण श्री गुरुदेव अनंत कोटी ब्रह्मांड नाय योगिराग पर ब्रह्म

तो अभी अभी साईं बाबा जी की मध्याहन आरती संपूर्ण हुई है पालकी कुछ समय के लिए जिसमें साक्षात साईं बाबा जी विराजमान होकर के साईं बाबा जी की नगरी शेडी में नगर से तो कुछ समय के लिए साईं बाबा जी ने विश्राम किया यहाँ पर अब आगे चलेंगे हम भी चलते हैं आगे कुछ समय के लिए मेरी ओर से आप सबको जय साई राम तो तो देखिए अभी अभी मध्याहन आरती संपूर्ण हुई है मध्याहन आरती संपूर्ण होने के बाद ज्योति ज्योति के दर्शन ज्योति का आशीर्वाद बहुत बड़ा सौभाग्यशाली दिन होता है जब ऐसे आनंद सुबह से शाम तक अभी आधा दिन हुआ है मगर सुबह से इतना आशीर्वाद इतना आशीर्वाद कभी सोचा भी नहीं था चारों तरफ से साईं बाबा जी का माता रानी जी का आज माता रानी जी ने बुलाया अपने चक्रों में माँ सब जी साईं बाबा जी की पुनिया नगरी शेडी में मंदिर में विराजमान तो मेरा बहुत बड़ा सौभाग्यशाली दिन है जो मेरे को आज मेरी माँ ने बुलाया अपने चरणों में जय माता दी तो, तो हमारे सामने जो हमारा एक भाई रूबरू हो रहा है साईं बाबा संस्थान ट्रस्ट शेडी के पहले सेवादार थे उसके बाद वहाँ से उसके बाद इन्होंने को सेवा से साईं बाबा जी ने आशीर्वाद देकर के निवृत्त बोलते हैं हिंदी में रिटायर कर दिया फिर उसके बाद मेरे भाई ने बहुत देर सेवा की है दक्षिणमुखी हनुमान जी के चरणों में तो अभी भाई फिर साईं बाबा जी की नगरी शेरढ़ी में कोई भी शुभ कार्य होता है तो जरूर आकर के वहाँ सेवा करते हैं तो आज भी साईं भक्तों की सेवा के लिए भाई ने अपना कितना भी समय की कमी होती है लोगों के पास भक्तों के पास फिर भी भाई ने अपना समय निकाला है बाबा जी के चरणों में तो अभी यहाँ से प्रस्थान होगा यहाँ से आगे चलेंगे ये लोग साईं बाबा जी की पुण्य नगरी शेडी में हमारे कुल देवता खंडोबा जी का मंदिर है यहाँ पर साक्षात खंडोबा जी भी राजमान है साईं बाबा जी और साईं बाबा जी के परम भक्त मालसापति जी भी तो उसी मंदिर में जाएंगे दर्शन करेंगे आशीर्वाद लेंगे मगर कुछ समय के लिए अपनी वाणी को विराम देते हुए मेरी ओर से आप सबको पहले तो जय माता दी फिर ओम साई राम जय साई राम यलकोट यल कोट यल जय मल्हार